अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो पेश की जा रही है रेलना में पाकिस्तान की तरफ से। दोस्तों सफ़रे तेज़गाम है आज 7 अप, मोर देन 3 आवर्स लेट लाहौर पहुंची है, तो पिंडी जा रहे हैं। साथ बने रहिए। ख्वारी का आज फुल मोड है, हालांकि 107 की ऑप्शन है मेरे पास, लेकिन वो बोर कर देती है, रुकती कहीं नहीं और मुझे रुक के जाना है। 90-19 इसको लेकर आया है कराची से, और यहाँ से देखते हैं कौन सी पावर अटैच होती है। ZC20 मोस्ट प्रोबेबली वही होता है, लेकिन आज देखते हैं क्या मामला बनता है। 90-19 क्या हाल है। दोस्तों किसी काम से है, बिला वजह नहीं जा रहा हूँ। और तो जो अम्मी की तरफ ही राग़िब रहेगी मेरी, इनके लिए खुसूसी दुआ करें। अल्लाह उनको कामिल और मुकम्मल सेहत के साथ नवाज़े, ईमान और आफ़ियत के साथ सलामत रखे, दुआ में याद रखें। 4555 ये वही इंजन है, पहले दिन अवाम एक्सप्रेस को पेशावर से लाहौर तक लेकर आया था। काफ़ी जानदार एंड अप्रोप्रिएट फॉर दिस सिंगल लाइन। ले जी, विसल हैज बीन डन, सो वी हैव टू लीव लाहौर। चलिए जी, चलो। विसल जॉनसन जी 4555 का ओरिजिनल हालत में नहीं है, पाटा हुआ गुब्बारा नहीं होता, जैसे यासर पे कहते हैं हमूसी मज वर्गा विसल है।
इधर क्रॉस ही क्रॉस।
भैया जी चाय किधर से मिलेगी? चाय है ना? जरा जी एक चाय दो। झेलम के मशहूर पकौड़े साथ में चाय। While leaving the Jhelum, I'll enjoy my pakode and chai.
बहुत